मेरा फ्रेंड अयान उसकी मैं हेल्प कर रहा हूँ जी पढ़ी लिखी हूँ पर उसके प्यार में इतनी पागल हो गई थी कि बस क्या बता इतनी बड़ी गलती होगी मुझसे अपनी जिंदगी में आईडी का नाम ही यही था वी डॉट झिरो वन टू टू आपलं घर सोडून प्रेमा खातर राज्याच्या सीमा ओलांडून जाणारा ना प्रेम मिळालं तर ठीक नाहीतर सगळ्यावरती पाणी फिरलं जातं असाच काहीसा प्रकार रत्नागिरीमध्ये घडलेला आहे इंस्टाग्रामवरून ओळख झाली आणि नंतर प्रेमही झालं मग ती युवती पंजाबहून थेट रत्नागिरीमध्ये आली पण रत्नागिरीमध्ये आल्यानंतर प्रियकर मात्र नॉट रिचेबल झाला पंजाबहून रत्नागिरीला आलेली तरुणी संबंधित तरुणाला रत्नागिरी रेल्वे स्थानकावरती उतरून फोन करत होती सोशल मीडियावर त्याला मेसेज करत होती पण त्याचा रिप्लाय मिळत नव्हता शिवाय उचलला गेलेला फोन कुणा भलत्याच तरुणीचा उचलल्याचा दावा देखील या तरुणीनं केलेला आहे आपल्या लग्नाला घरच्यांची परवानगी मिळाली असल्याचं त्यानं मला सा, सांगितलं मी त्याच्यासाठी घरदार सोडून पंजाबहून रत्नागिरीला आले त्यानं मला रत्नागिरीला येण्यासाठी पैसे देखील पाठवले प्रवासादरम्यान तुझं सिम कार्ड फेकून दे असं देखील त्यांनी मला सांगितलं त्याच्या प्रेमासाठी मी ते देखील केलं त्यानंतर कुणाचा तरी हॉटस्पॉट घेऊन त्याच्याशी संपर्क करत राहिले मोठा प्रवास करत रत्नागिरी स्टेशनला उतरले त्यानं मला तुला नेण्यासाठी रत्नागिरी स्टेशनला गाडी पाठवत असल्याचं सांगितलं पण स्टेशनला उतरल्यानंतर गाडी देखील दिसली नाही मी त्याला सातत्यानं संपर्क करत राहिले पण प्रतिसाद मिळत नव्हता मेसेज केले व्हॉईस कॉल केले पण प्रतिसाद नाही अखेर एक कॉल उचलला गेला पण कुणीतरी मुलगी बोलत होती हा नंबर हर्षकुमार यादवचा नसून तो रिझानचा आहे पुन्हा ह्या नंबरवरती कॉल करायचा नाही असं सांगत समोरच्या मुलीनं फोन ठेवला यावेळी माझ्या पायाखालची वाळू सरकली काय करू कळेना अखेर नोकरी करून पैसे कमवायचे आणि पुन्हा घरी परतायचं या इराद्यानं दुकानांमध्ये नोकरीचा शोध सुरू केला त्यावेळी मोबाईल दुकानदारांमध्ये नोकरी मागत असताना त्यांना मी सारी गोष्ट सांगितली त्यांनी पोलिसांना बोलावलं आणि मला मोठी मदत केली मी आता परत घरी जात असल्याचं समाधान आहे पुन्हा कधीच अशा प्रकारे फसणार नाही मला शिकून मोठं व्हायचंय न्यायमूर्ती बनायचय आईबाबांचं नाव मोठं करायचंय हे सर्व प्रकरण नेमकं काय आहे ते देखील पाहूयात साधारणपणे वर्षभरापूर्वी म्हणजे दोन हजार तेवीस मध्ये अंशु नामक अठरा वर्षाच्या तरुणीची इन्स्टाग्राम वरती एका तरुणाशी ओळख झाली संवाद सुरू झाला हळूहळू नंबर एक्सचेंज झाले व्हॉइस कॉलिंग सुरू झाली आणि या तरुणानं ना आपलं नाव हर्षकुमार सांगितलं तसंच तो रत्नागिरी येथे राहत असून त्यांच्या बाबांचा व्यवसाय असल्याचं देखील सांगितलं संवाद वाढत गेला प्रेम बहरत गेलं गोष्टी अगदी लग्नापर्यंत गेल्या पण घोडं काही पुढे जात नव्हतं एक साल थी मीन्स हम दोनों के बीच बहुत अंडरस्टैंडिंग थी उसने मुझे दो महीनों से कह रहा था कि शादी कर लेते शादी कर लेते मैं मान नहीं रही थी फिर उसने मुझे बहुत फोर्स किया फिर मैंने कहा हाँ हम कर लेते शादी पहले तो उसने मुझे कहा दो महीने बाद कर लेते हैं फिर फिर उसने मुझे बोला दस पंद्रह दिन बाद कर ले फिर मुझे बोला कि आज ही आ जाओ आज ही शादी कर लेते मैं फिर मान गई फिर उसने मैं शाम को घर से निकली साढ़े सात बजे और उसने मेरे सारे टिकट के पैसे उसने मुझे मना कर दिया था कहता कि ना आप पैसे मत देना मैं पैसे दूंगा फिर मैंने उसकी बात मान ली फिर जब मैं लखनऊ चंडीगढ़ से लखनऊ पहुंची फिर उसने मुझे कहा अपना सिम कार्ड फेंक देना मुझे उसने अपनी कसम दी थी कि अपना प्लीज़ सिम आपको मेरी मैंने फेंक दिया फिर सिम कार्ड फिर उसके बाद क्या हुआ मैं किसी दूसरे के फ़ोन से नेट वगैरह लेके मैं उससे बात करती थी फिर वो मुझे कह रहा था आप जल्दी जल्दी आ जाओ मुझसे वेट नहीं हो रहा जब मैं उधर पहुँची रत्नागिरी पहुंची तब कोई लड़की बोल रही थी उसके उसी के ही नंबर से कोई लड़की बोल रही थी और वो लड़की कहती कि ना ये तो किसी उसने अपना नाम मुझे पूरा हर्ष यादव कुमार बताया था पर ये सच नहीं था वो एक फ्रॉड था उसने मुझे फेक आईडी डी बना के मुझे मैसेजेस किए थे वो उसने वो उस उस नंबर में से एक लड़की हो कहती है तो किसी रोज़ान का नंबर उस टाइम मैं इतनी शॉकड हो गई थी मैं इतना रोई इतना रोई मैं क्या उस लड़की की वजह से मैं इतनी दूर आई अपनी फ़ैमिली को छोड़ा अपनी फैमिली से इतना झगड़ा किया उसकी वजह से मैं मीन्स इतना भी सफ़र कर रही हूँ ना क्या बताऊँ अब वो लड़का कहता कि ना मैं तो तुम्हारे साथ रहा ही नहीं रिलेशनशिप में किसने कहा सामने से झूठ बोल रहा है और उसको जब मैंने प्रूफ दिखाया तब जाके उसने सच बोला पर उसका उसका नाम नाम आप उसने क्या बताया आपका? उसका असली उसकाम रुजान है बसली रुजान. मुस्लिम आहे आता हे पण बघा म्हणजे आता ह्याला काय म्हणायचं हे कोइन्सिडेन्स तर असू शकत नाही ना हे हिंदूंविरुद्ध झालेलं एक षडयंत्र आहे याचा अर्थ जे मुलींना आज फसवलं जातंय आणि त्याचा वापर काय कशासाठी करतायत आपल्याला नाही माहिती मुलाचं रुझान म्हणून आहे पूर्णा नहीं नाम है रोज़ान तो सॉल्व है रोज़ान तो सॉल्व तो तो सॉल्व तो सॉल्व तो सॉल्व कर तो आपसे वो बात कैसे करता था वो मुझसे ऐस क्या हुआ उसने पूरा बताया कि वो ना अपने किसी फ्रेंड की हेल्प कर रहा था कहता कि ना मेरे फ्रेंड ने ही बोला था आपको मैसेजेस उस कॉलिंग में उसका फ्रेंड बोलता था और मैसेजेस में वो मुझे मैसेजेस करता था और मुझे पता ही था ऐसा सब कुछ हो रहा था, करता था? वीडियो कॉल मैंने उसे इतनी बार फोर्स किया ना मैं क्या एक साल हो गया हमारे हमारे प्यार को तो एक बार वीडियो कॉल कह रहे नहीं, नहीं करनी मैंने वीडियो कॉल जब मिलेंगे ना तभी हम मीन्स एक दूसरे को आपस में देख लेंगे हाँ उसने अपनी फेक फ़ोटोज़ भेजी थी मुझे आई डी का नाम पी वी टी डॉट ज़ीरो वन टू टू था इन आई डी का नाम ही यही था पी वी टी डॉट ज़ीरो वन टू टू उस हाँ नाम उसने मुझे अपना पूरा हर्ष यादव कुमार बताया था और ये ये बताया था कि मेरे पापा पॉलिटिक्स में है और मेरी मम्मा भी पॉलिटिक्स में है और मैं दिन में कॉलेज जाता तो हूँ मेरा सेकंड ईयर बिजनेस मैनेजमेंट में कॉलेज है और दिन में मैं कॉलेज जाता तो हूँ फिर बाद में मैं अपने पापा की फैक्ट्री चलाता हूँ डीजल की पर एक बात मैं पूछ सकती हूँ क्या आपको एक बार भी ऐसा लगा नहीं कि वो वीडियो कॉल क्यों नहीं कर रहा है या उसका चेहरा आपको नहीं लगा कि मैं जानूँ क्योंकि आप अठारह साल की हाँ जी हाँ जी पढ़ी लिखी पर उसके प्यार में इतनी पागल हो गई थी कि बस क्या बताओ इतनी बड़ी गलती होगी मैं मुझसे अपनी ज़िंदगी में अब ये गलती मैंने कभी नहीं करनी मैंने भी एलएलबी भी करनी है लॉयर जज बनना और अपने मम्मा पापा का नाम रोशन करना है रत्नागिरी में पहुंची फिर मैं उस उसको मैंने आधे डेढ़ घंटे तक मैं उसको इधर उधर ढूंढती रही मैं क्या कहाँ पे कहाँ पे उसने मेरा सिम भी निकलवा दिया था फिर मैंने किसी और लड़की बैठी थी उसको बोला कि मुझे प्लीज हॉटस्पॉट दे दे मैं उससे बात करें फिर मैंने उससे इतने मैसेजेस किए इतने कॉल्स के उठाया नहीं फिर बाद में जब सिंपल कॉल की मैंने तब जाके कि किसी लड़की ने उठाया पर कोई थी? नहीं वो कह रहा था मैं लेने आऊंगा साढ़े सात बजे मैं जल्दी आ जाऊंगा पर वो आया नहीं उसके उसके बाद क्या हुआ मैं ना मेरे पास पैसे थे ना कुछ था मेरे पास मैं फिर इधर उधर गई मैं क्या जॉब के लिए ढूंढती हूँ क्या पता पैसे आ जाए मेरे पास मैं घर वापस जा सकूँ फिर एक मोबाइल की शॉप में गई उधर के भैया इतने अच्छे थे उन्होंने मेरी सारी प्रॉब्लम पूछी उन्होंने मेरी हेल्प की और पुलिस को बताया और जब पुलिस उस लड़के को लेके आई उसे सब अपना सच कबूल कर दिया कि मैं अपने मुंबई में, में मेरा एक फ्रेंड है अन वो हर्ष कोई था नहीं फेक नेम था वो मेरा फ्रेंड अयान उसकी मैं हेल्प कर रहा हूँ एक दिवशी हा हर्षकुमार यादव न घरच्यांचीच आपल्या लग्नाला परवानगी मिळाल्याचं सांगितलं त्यानंतर लग्नासाठी रत्नागिरीला बोलवून घेतलं प्रेमात अखंत बुडालेल्या अंशून थेट रत्नागिरी गाठलं विशेष बाब म्हणजे या प्रवास खर्चासाठी हर्षकुमारनं तिला पैसे देखील पाठवलेले होते पण रत्नागिरीला पोहोचल्यानंतर अवघ्या काही तासामध्ये तरुणीला आपली फसवणूक झाल्याची बाब ध्यानामध्ये आली आहे ही आपबीती आहे पंजाबमधील बारावी शिकणाऱ्या तरुणीची तिनं सांगितलेला हा सारा घटनाक्रम ऐकल्यानंतर मन सुन्न होत समाज माध्यमांचं दुरुपयोग आणि तरुणी पिढीच्या अविचारी पावलांबद्दल पण प्रेमासाठी पंजाब मधील मोह लिहून कोकण अर्थात रत्नागिरी गाठलेल्या तरुणीबाबत उद्भवलेला प्रसंग तसा वेगळा आहे पण मोबाईल दुकानदारामुळे तरुणी आज सुखरूप घरी गेली साधपणे दोन ते तीन दिवसापूर्वी रत्नागिरी रेल्वे स्थानकावरती पहाटेच्या ट्रेन मधून तरुणी उतरली आणि तिनं सारा घटनाक्रम सांगितला ना मेरे पास पैसे थे ना कुछ था मेरे पास मैं फिर इधर उधर गई मैं क्या जॉब के लिए ढूंढती हूँ क्या पता पैसे आ जाए मेरे पास मैं घर वापस जा सकूँ फिर एक मोबाइल की शॉप में गई उधर के भैया इतने अच्छे थे उन्होंने मेरी सारी प्रॉब्लम पूछी उन्होंने मेरी हेल्प की और पुलिस को बताया और जब पुलिस उस लड़के को ले आई उसने सब अपना सच कबूल कर दिया कि मैं अपने मुंबई में, में मेरा एक फ्रेंड है अन वो हर्ष कोई था नहीं फेक नेम था वो मेरा फ्रेंड है अनान उसकी मैं हेल्प कर रहा हूँ मैं उसके कांटेक्ट में जब लास्ट टाइम जब लड़की बात कर रही थी तब तक हाँ वो कह रही थी मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ पर अभी ना मैं रत्नागिरी में नहीं हूँ तो तो नहीं, तो नहीं उसने तो हाँ जब पुलिस को पुलिस ने जब उस लड़के को फ़ोन किया तब जाके वो आया वो लड़के को पुलिस हाँ किया था वो क्या बोला वो कहता कि हाँ मेरे फ्रेंड है हाँ ये मेरी हेल्प करता था मींस मेरे से बात करने के लिए वो का लड़का, लड़का मुंबई का है आया, ना, आया। आयान कर रहा था ना। वो उस... तो नहीं वो रोजान है जिसकी हेल्प कर रहा था उस लड़के का नाम अन है आयान से मिली नहीं।, तो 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 नहीं मिली नहीं मैं कर हाँ जी तो हाँ जी कॉल मैसेजेस रोजान करता था कॉलिंग अन से होती थी हाँ जी एक ही नंबर से कॉलिंग में सिंपल कॉलिंग में नोकरी शोधत असताना मोबाईल दुकानदाराने दाखवलेल्या प्रसंग अवधानामुळं पोलिसांना ह्या साऱ्या प्रकरणी लक्ष घातलंय त्यानंतर तिच्या कुटुंबियांना संपर्क देखील साधण्यात आलेला आहे मोबाईल दुकानदाराने प्रसंग अवधान दाखवलं नसतं तर काय झालं असतं याचा विचार न केलेला बरा त्यामुळे रत्नागिरी सारखं तुलनेला छोटं शहर असो किंवा ग्रामीण भाग या ठिकाणी सध्या सोशल मीडियाच्या माध्यमातून होणारे प्रकार वाढत आहेत म्हणून मुलांच्या हाती मोबाईल सारखी वस्तू देताना आपण देखील त्यांच्यावरती लक्ष ठेवणं ही देखील बाब महत्वाची आहे दरम्यान ह्या सर्व प्रकरणी रत्नागिरी पोलिसांनी संशयितांवरती गुन्हा दाखल केलेला आहे रत्नागिरी पोलीस अधिकचा तपास करत आहेत कोकणकट्टा न्यूज रत्नागिरी